ससुर जी आप। तब ससुर कहता है कुछ मत बोल, आज मुझे ही पति समझ, लेकिन सिर्फ आज भर के लिए। तो बहू बोलती है आपको पता नहीं है क्या, बहू बेटी जैसी होती है। फिर ससुर बोलता है चुप, वरना तुम्हारे साथ बहुत बुरा होने वाला है। तब बहू बोलती है आप मेरे से दूर रहिए, और ये अपने पति को बुलाने लगती है। उतने में इसका पति भी आ जाता है। फिर ये बोलती है देखो ना, तुम्हारे पापा मुझसे जबरदस्ती कर रहे हैं। लेकिन ये भी धक्का मार के कहता है जैसा पापा कह रहे हैं वैसा ही करो। अब यहाँ पर कुछ ऐसा होता है जिसे देखकर कसम से आपके होश उड़ने वाले हैं। पर उससे पहले ये लक्ष्मी माता जो भी इस वीडियो को देख रहा है उसके माता पिता की उम्र को लंबी कर देना, लेकिन उसके लिए आपको वीडियो को एक लाइक करके फॉलो करना पड़ेगा। और जो भी बंदा लाइक और फॉलो करेगा वो कमेंट में जय लक्ष्मी माता लिख कर ही जाएगा। लेकिन ये लड़की पुलिस ऑफिसर होती है और ये रिकॉर्ड कर चुकी थी। फिर इन दोनों को पुलिस गिरफ्तार